असलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा पे अजमल शाह वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर भाइयों से जनाब दो बकरियां लैके आए। दो में रेट मुनासिब है जनाब, बहुत ही प्यारियां बकरियां। पहले नंबर वाली बकरी माशाल्लाह इसलिए दो बच्चे थे, दो में बकरी भी माशाल्लाह बहुत ही प्यारी फुल साइज बकरी है जनाब। लंबाई कलर क्वालिटी बकरी का बहुत ही कमाल है। दो में तले बकरे भी बड़े कमाल दे। पहले नंबर मेरा बिरा तसली ना बकरी चेक करो, बकरी का माशाल्लाह कद चंगा है, इसामत चंगी है, दो दस बकरी तले चंगा, कलर बड़ा प्यारा है माशाल्लाह। कलर चेक करो जरा मेरा भाई, बहुत प्यारा कलर है माशाल्लाह, बहुत प्यारा। बाकी दूध भी इसलिए चंगा, फिलहाल कोई रुखाड़े नहीं वजह है, बिल्कुल मुलायम हवाना है, बच्चे ने दूध पिवाया है। बाकी हवाने वाली चंगी है, बैक साइड भी चेक करा देना। ये बैक साइड हवाना माशाल्लाह बड़े प्यारे हवाने, सोहने और खूबसूरत हवाने चे बकरी दिले दूध माशाल्लाह चंगा है। बाकी ये माशाल्लाह कलर चेक करो नकोड़े का, बड़ा ही प्यारा बंद मत्थे च माशाल्लाह बहुत ही प्यारा, वाइट अखा और लंबे तो चौड़े कन्ने च निक्के निक्के जनाब माशाल्लाह सिंगे दुए सुए सुई खलोती है जनाब। ये तसली ना दांत चेक कर लो मेरा बिरा, बहुत ही प्यारी चीज़ है, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी और फुल साइज बकरी है। ये जनाब बच्चे दो में माशाल्लाह बकरे भी बड़े कमाल दे, खुले पौड़ा दे, यानी कि इन्हों की जिसामत बड़ी चंगी बन सी माशाल्लाह, खुले हड्डा पैरों के बन सन बकरे माशाल्लाह, डबल हड्डी दे बकरी दे दो चंगे बच्चे इंशाल्लाह बड़े प्यारे और चंगे तैयार हो सन माशाल्लाह। बच्चे चेक कर लो दो में माशाल्लाह बकरे भाई में तसली ना चेक करा देना, दूध पिवा के मेरा भाई ये बच्चे दूध पी रहे हैं माशाल्लाह। हमेशा अजमल गोट फार्म के रेट भी सस्ते होंगे ने और अच्छी चीज़ा मुनासिब रेट होंगे और बाइतमाद इदारा है, कोई परेशानी टेंशन वाली गल नहीं मेरा बिरा। ये बकरी कल बच्चा दूध पिवा रही है। पहले नंबर वाली ये बकरी माशाल्लाह आ गई जी। दूसरे नंबर वाली जनाब काली मक्खी चीनी, इसलिए दो बच्चे तकरीबन डेढ़ महीने के माशाल्लाह बच्चे, दो में माशाल्लाह मादियाँ बच्चे बड़े प्यारे डबल हड्डी दे। बाकी बकरी चेक कर लो, आज दी अच्छी और सस्ती लाट जनाब भाई मैं चेक करा रही हूँ। कलर माशाल्लाह बकरी का बड़ा ही प्यारा, बहुत ही प्यारा काली मक्खी चीनी जनाब। ये जी असल मक्खी चीनी रंग जनाब गिनी दा असल मक्खी चीना रंग वो है पिया माशाल्लाह। बाकी लंबाई कलर क्वालिटी बकरी की बड़ी माशाल्लाह प्यारी है जी। ये कलर चेक कर लो, बरीक छिड़ांगे चे माशाल्लाह, दूध भी चंगा जनाब। बैक साइड तो चेक करा देना हवाना तो ये चेक करो मेरा बिरा हवाना चंगा। बाकी शौक वाली बकरी है, अगर रोज़ी वास्ते लवनी तो जनाब जानवर बेस्ट है पिया, रोज़ी करसी इंशाल्लाह। बकरियां बच्चे भी तैयार कर रही है, आ भी माशाल्लाह चंगी है। ये दंदू भी लवी दुआ सुआ जनाब इस टाइम सुई खलोती है माशाल्लाह, दुआ सुआ। ये जनाब बकरी का माशाल्लाह जिसामत भी ठीक है, कद भी ठीक है, सुबह बच्चे भी माशाल्लाह बड़े प्यारे। बाकी पहले भाई ने बच्चे चेक करा दे, बात रेट भी दस देने जी। ए माशाल्लाह डबल हड्डी के मोटे बच्चे ने माशाल्लाह, दो में पट्ठैन पईयां काली मक्खी जिन्हें पट्ठैन जनाब। बाकी दूध पिवा के तसली ना चेक करा देने। आज का स्पैशल और अच्छा रेट भाई देने। कमेंट्स किया करो कि जनाब रेट तो किस तरह लगता है। जी पहले नंबर वाली बकरी है जनाब बिराम 65,000 ही लगी सी, दो बच्चों की 65,000 की। और जनाब ये बकरी है तो फाइनल 45,000 ही लग जाए। जो भाई पहले रबता कर सी उन्होंने जनाब दोवें जानवर मिल जाते जनाब। अजमल गोट फार्म हासिल नज़र आ रही है तो। अल्लाह हाफिज़।